नहीं बाबा। गुड मॉर्निंग। और मैं यहाँ लेटी हूँ। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे आज के नए ब्लॉग पर। और आप सबको हमारा नमस्कार, प्रणाम, पहला। कैसे आप सब लोग? आई होप कि सब लोग बड़े होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। और हम भी बढ़िया है। मेरी खांसी अजीब हो रही है, गले में अजीब सा। फिलहाल बब्बू ने चाय दी तो चाय पी रहा हूँ। अभी एक नया केस आ रहा था। एक लड़की ने अपने पति को वहां से कहीं बाहर से इंडिया बुलाया और उस पर केस कर दिया। पहले उसने बाहर किया, मतलब विदेश पे। हाँ। तो कोर्ट ने खारिज कर दिया। अब इंडिया में सारे हो सकते हैं ना, वहाँ नहीं हो सकते। हाँ। वही सीन तो इसके साथ भी तो था जब मुस्कान वाला केस हुआ था। वहाँ तो कुछ नहीं कर सकती थी ना, तब उसने वो यहाँ आने का इंतजार किया। कह रहे थे सब यहाँ की सरकार को। वाली की तो नई हुआ रखी, औरैया वाली, औरैया की है वो, जिसने अपने पति को मरवाया। उसकी वीडियो आ रखी कि हाँ, मनाली में नाच रही थी। अच्छा, नाचने से गिर गई, जिसमें ना वो नशा करना सीढ़ी में नाचने वाली थी। मैंने पूरी देखा था। और नाचते नाचते गिर गई थी, नशा करके धुत हो रही थी दोनों के दोनों। चलो चाह पी लो। माथा मा बिंदुलिए पैरी डिरिया बिना खुलिए धड़का दिका मर बाजो जन डरे हाथा कुली अरे जो को जंजाल जोन सिमो खुड़ी राजुली। 11 बजने वाला है और मैंने बनाया अपने टोस्ट। बब्बू तो एग वगैरह खा के सो चुके हैं। तो ये इतना गाढ़ा हो गया ना, मुझे अच्छा ही लगता। मुझे मजबूरन गाढ़ा वाला ही खाना पड़ेगा। तो चलिए बस देखते हैं और साथ में ब्रेकफास्ट अपना एंजॉय करते हैं। ओट्स वाला। आप डॉक्टर को फोन कर रहे हो? आपने डॉक्टर को फोन किया है? रॉक, डॉक्टर को फोन करके पूछो खांसी हो रही है आंटी को, क्या करना है करके पूछो एक बार। हेलो गुरु। हेलो। हाँ खांसी हो रही है। हाँ तो क्या करना है पूछो। क्या? हाँ क्या बोल रहे डॉक्टर? हाँ क्या कह रहे डॉक्टर? हाँ आ रहे हैं। सुई तो नहीं लगाएंगे मुझे? सुई लगाएंगे? नो, मुझे तो सुई से डर लगता है। मैं रॉक की तरह स्ट्रांग नहीं हूँ ना। दिल्ली में अब गर्मी स्टार्ट हो चुकी है और अब इतनी बुरी वाट लगने वाली ना, क्या बताऊँ। खाना बनाने में हालत खराब हो जाती है। फिलहाल मेरी दाल बन चुकी है, अब भी मैं सब्जी चढ़ा दी हूँ। अगर बब्बू उठ जाएगी तो देखती हूँ कि क्या बनाऊँ। रोटी बना देते हैं या फिर दलिया बना देते हैं, वही बनाऊँगी। गर्मी लगी खतरनाक वाली। मन कर रहा है जूस वूस टाइप का पी लूँ, क्या पीने समझ में नहीं आ रहा। 4 बज गए हैं। दाल चावल सब्जी रेडी है और ये बाहर क्या नज़ारे का लुत्फ लेते। घड़ी चलने लग गई है। बब्बू ये घड़ी का टाइम सेट कर दो, चलने लग गई। तुम गर्म हवा खाने आए हो बाहर? गर्म हवा खाने आए हो बाहर? अब गर्म लगने लग गया बाहर। अच्छी सफाई की। ये आप कह रहे थे लग फंसा है, कहाँ फंसा है? निकल जाएगा उसके अंदर फंसा है। और बताओ बाबू शाह, AIAF लॉक करके क्यों आ रहा है इसमें? तुमने किया हो कुछ इसमें? हमारे उसने क्या बाहर आके हो रहा है? कुछ नहीं। चलो कुछ खा ले। आप मुझे भूख लग रही है आपको? चलो। भूख लग रही है आपको?
दाल में नून चाहिए तो आप भोजन ग्रहण करते हैं। 4:30 बजे हमारा भोजन हो रहा है और ब्लॉग देख रहे हैं हम यहाँ पे फ्लाइंग बीस के। नमक सही है? ओके चलिए फिर गाइस अब हम खाते हैं। सुनो 1 से 100 तक में कोई एक नंबर चूज करो। 2। ओफो अब मैं आपसे 2 दिन तक बात नहीं करूंगी। 2 नहीं, फिर से करते। नहीं अरे फिर से करते ना, एक बार एक चांस और। ठीक है 1 से 100 तक में से कोई एक नंबर 100। चूज करो। अब वाह 100 दिन का बात नहीं करोगे ना तुम? लाओ 5000। 5000 क्यों? आपसे आप मुझे 100 दिन तक 5000 रुपए देंगे। ऐसा थोड़ा था, रील पे था कि 100 दिन तक का बात नहीं करेगी। आपने ही रील देखी थी क्या? मैंने भी रील देखी थी इसलिए मैंने सवाल ही बदल दिया। चलो निकालो। यहाँ पे हमारे सॉन्ग के साथ साथ टाइम भी हो चुका है बब्बू के ऑफिस जाने को। फटाक से चाय बना देती हूँ जल्दी से। चाय भी रेडी है क्योंकि भैया को भी निकलना ऑफिस। अच्छा लंच भी रखना है पैक करके। वैसे तो ऑलमोस्ट मैंने टिफिन में रख दिया, बस ढक्कन लगाना है और बैग में रखना है। रख लो, जरूरत पड़ती है कभी। हमारे वहाँ तो ऑफिस में तो कुछ मिलता ही नहीं है। मिलते हैं ड्रामे बाज कहीं के। जब मैंने कल कहा तब क्यों नहीं मना कर रहे थे फिर मेरी कैंडी? भाई आराम से जाना और मैसेज ड्रॉप करना। ओके कल जिम जाओगे अब आप? आराम से जाओ। 7 बज गया, टाइम ज़्यादा पता नहीं चलता। मैंने ब्लॉग भी एडिट करना है और मैं फिलहाल ब्लॉग भी देख रही थी यहाँ पे भारती का। खाना पीना तो मेरा ऑलमोस्ट मतलब क्या ही कहूँ मैं, आज पता नहीं तबीयत थोड़ी ढीली ही है। पता नहीं कब कहूँगी मैं वाह आई एम फिट। फिर तो चाय वाय मेरी हो चुकी है, सारे पड़े हुए सारे स्नैक्स वगैरह। मूंग दाल मुझे अच्छी लगती है, नमकीन तो मैंने थोड़ी खा ली है। बाकी जब मैं फिर से सामान इकट्ठा हो चुका है तो तब तक मैं अपना ब्लॉग एडिट कर लेती हूँ गाइस। तो जी यहाँ पे मेरा ब्लॉग एडिट हो चुका है, मैंने भी एक्सपोर्ट करने के लिए लगा दिया है और ऑलमोस्ट छोटे मोटे काम भी डन हो चुके हैं। बबू तो निकल चुके हैं ऑफिस के लिए। अब मैं बोर होंगी और कुछ भी नहीं। व्लॉग एडिट करते करते मुझे आ गई लगी थी नींद और बब्बू का मैसेज का वेट कर रही हूँ। तेल का एलर्जी होने लग गया तो बब्बू के मैसेज का वेट कर रही थी। पहुँच गए तो मैसेज भेजेंगे सर और तो ड्रॉप करते हैं। अब मैसेज भी ड्रॉप नहीं कर सकती, मुझे क्या आ जाने और मुझे फिर चेंज हो जाती है। फिर बाद में ना तेल भर दिया घर के अंदर, पता नहीं कहाँ से आ रहा है इतना धुआं। तेल की ऐसी स्मेल से भी हो रही है तो खांसी कैसे कहाँ से आता है पूरा धुआं देखो, जैसे कि मैंने घर में खाना बनाया होगा। पता नहीं चिमनी नहीं चलाते क्या करते हैं। सो फिलहाल बब्बू का मैसेज का वेट करते करते 9:30 बजने वाला है और अब ब्लॉग को भी करती हुई ये भी समाप्त और आपसे मिलते हैं करके नेक्स्ट ब्लॉग पे। सो प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर, जय माता दी दोस्तों।